अस्सलामुअलैकुम माय डियर व्यूअर्स। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और मैं हाज़िर हूँ एक बहुत ही ब्यूटीफुल मॉर्निंग लेकर आप सब की खिदमत में। एज़ यू कैन सी कि आसमान काले गहरे बादलों से भरा हुआ है और मैं यहाँ पर कर रही हूँ अपना बहुत ही डिलीशियस येट सिंपल नाश्ता। मेरी तरफ से आप सबको सुबह बखैर। ये आप देख रहे हैं मेरी बहुत ही मज़ेदार और कड़क किस्म की चाय, जिससे कि मेरे दिन का आगाज़ होता है। 1 cup of tea with 2 slices of bread. Don't forget to subscribe my channel, that is सादिया बिया व्लॉग्स। और ये देखिए मेरी खिड़की से, मेरी ड्राइंग रूम की खिड़की से बाहर का हसीन तरीन मंज़र।